ये एक खास किस्म की जेलीफिश है जिसका नाम टुरिटॉप्सिस डोहरनी है। ये कभी मरती नहीं है। जी हाँ, ये बिल्कुल सच है। क्योंकि जब ये बूढ़ी हो जाती है या बीमार होती है तो ये मरने के बजाय अपने जिस्म के खलियात को दोबारा से बना लेती है। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे एक बूढ़ा आदमी दोबारा से बच्चा बन जाए और अपनी जिंदगी फिर से शुरू करे। ये अमल वो हजारों सालों से कर रही है। इसीलिए उसे इमॉर्टल जेलीफिश कहा जाता है।